हेलो दोस्तों, बाइक मैकेनिक राइडर चैनल पर आपका स्वागत है। दोस्तों, एक सब्सक्राइबर है कमलेश ब्रह्म भट्ट ऐसे नाम है। इन्होंने कमेंट करके पूछा कौन सी बाइक है, इन्होंने बताया नहीं, लेकिन कमेंट में पूछा है जब ये बाइक चलते चलते वक्त चैन में खिस खिस की आवाज़ आती है, ऐसे इतना ही एक लाइन में इन्होंने पूछा है। यानी कहने का मतलब बाइक का बात छोड़ते कौन से है, इनके चलते समय बाइक के चेन की आवाज़ आती है। इसके तो बाइक के चेन की आवाज़ कहाँ पर और कब आती है, इसके बारे में हम लोग बात करते हैं इस वीडियो में। दोस्तों, जैसे अपनी बाइक यहाँ पर खड़ी है, यहाँ पर चेन है बाइक की, ये आपको दिखाना चाहता हूँ। ये चेन है, चेन कवर के अंदर भी चेन है। तो बाइक में आवाज़ कब आ जाती है, बाइक में आवाज़ आने कब आती है, इसके टीथ है, ये स्प्रॉकेट है, यहाँ पे बड़ा स्प्रॉकेट होता है, यहाँ पर छोटा स्प्रॉकेट होता है। ये कवर निकालने के बाद यहाँ पे छोटा स्प्रॉकेट है, यहाँ पर बड़ा स्प्रॉकेट है। ये घूमते रहता है, चेन कैसे घूमते रहते। तो अगर आपका ये स्प्रॉकेट का टीथ, जैसे आप देख सकते हैं मेरा नोकीला है, तो इसमें खाँचा में ठीक से बैठेगा, आवाज़ नहीं करेगा। और यहाँ पे भी स्प्रॉकेट होता है, इसका भी टीथ अच्छा होना चाहिए, नहीं तो आवाज़ करेगा। टीथ अच्छा होना चाहिए। और दूसरी बात, अगर यहाँ पर अगर कचरा अगर जमा हो जाता है, डस्ट कचरा जमा हो जाता है, या इंजन ऑयल है, आप लोग अगर इसका लुब्रिकेट करते रहेंगे इंजन ऑयल से, जैसे मैंने ग्रीस से किया है, मैंने ग्रीस से लुब्रिकेट किया है, रेड कलर का चेन दिखता होगा, रेड कलर का पूरा लुब्रिकेट है स्मूथली। और एक बात है, आपकी चेन हमेशा 1 इंच लूज होनी चाहिए। 1 इंच ज़्यादा लूज होगी फिर भी आवाज़ होगा, ज़्यादा लूज होने से 1 इंच कैसी ढीली होनी चाहिए। मेन आवाज़ होने का बात क्या होता है, बाइक के चेन का यहाँ पर छोटा स्प्रॉकेट होता है, यहाँ पर लुब्रिकेट करते समय जो इंजन ऑयल का कचरा अगर जाम होता है, ये सफ़ा नहीं करते तो आवाज़ आएगा। तो आपको क्या करना पड़ेगा, ये दोनों जगह पर 8 नंबर वाला नट बोल्ट है, इसको निकालने का है, इसको सफ़ा करना है। जो स्प्रॉकेट है छोटा, इसके आजू बाजू का कचरा है वो सफ़ा करना है बाद में। और 1 इंच छोड़ना है ये चेन, तो आपका आवाज़ कम हो सकता है। या कभी कभी जो कवर है इसको भी देखना है। एक्चुअली आवाज़ आने बोला तो 1 इंच होना चाहिए, कवर टच नहीं होना चाहिए। छोटा स्प्रॉकेट है, यहाँ पे कचरा जमा हुआ है, इसे क्लीन करना है, आवाज़ का प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगा। दोस्तों, इस प्रकार की छोटी बात रहती है, जैसे मैंने बताया चेन में आवाज़ होता है, 3 बात को आपको देखना है। पहली बात देखना है, चेन अगर 1 इंच से ज़्यादा ढीली होगी फिर भी आवाज़ होगा। या चेन कवर है वो कहीं पे टच हो रहा है क्या, तभी भी आवाज़ होगा। उसका टीथ सही है क्या, स्प्रॉकेट का 2 स्प्रॉकेट होगा, एक छोटा एक बड़ा, वो अगर घिसा भिसा होगा, बराबर नहीं रहेगा, तो इससे वजह से भी आवाज़ आता रहेगा। और मेन बात आवाज़ आने का ज़्यादा 90% आवाज़ आता है चेन का, होता है छोटा स्प्रॉकेट की जगह पर जो कचरा धूल मिट्टी लुब्रिकेट का ऑयल अगर जमा होता है तो वो सफ़ा करना चाहिए। वो जमा होने की वजह से आपका आवाज़ आता होगा। दोस्तों, इस प्रकार की छोटी बात लेकिन बड़े काम की बात मैं आप लोगों को वीडियो के माध्यम से हमेशा लेके आते रहता हूँ। आपको अगर वीडियो अच्छा लगता है तो प्लीज़ लाइक शेयर और सब्सक्राइब कर अपने दोस्तों मित्रों के साथ लाइक शेयर सब्सक्राइब करें। आपने मेरा वीडियो देखा, जय हिंद, वंदे मातरम।